अस्सलाम वालेकुम। आज मैं ड्रीम विद फूड्स में आपको बताऊंगी अदरक और लहसुन को ज़्यादा लंबे टाइम तक फ्रेश रखने का तरीका। अगर आप बाज़ार से लेते हैं तो उसमें एक अजीब सी स्मेल आती है और वो ज़्यादा बेहतर भी नहीं रहता। घर का पिसा हुआ इसमें हमारे लिए फ़ायदा भी है और ये अच्छा भी रहता है। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसके लिए मैंने ये 250 ग्राम अदरक है और 250 ग्राम लहसुन है, जिसे साफ़ करके अच्छे से धो लिया है और इसे हम अब मिक्सी के जार में डालकर पीस लेते हैं। ये हम सारा डालकर और इसमें थोड़ा पानी डालेंगे। ये इसमें मैं थोड़ा सा पानी डाल देती हूँ, बस इतना ही पानी डालने के लिए पीस जाए, हमें इसे ज़्यादा पतला नहीं करना है। और इसे अब हम पीस लेते हैं। ये मैंने इसे एकदम बारीक पीस लिया। देखिए ये इस तरह से बिल्कुल बारीक हो गया है। बस इसे अब हम एक डब्बे में पलट लेंगे। ये मैंने निकाल लिया है एक डब्बे में और अब इसमें हम गरम करके तेल डालेंगे थोड़ा। ये मैंने तेल भी गरम कर लिया, थोड़ा ही तेल डलेगा इसमें। ये तेल डाल देंगे पहले। ये हमारा तेल गरम हो गया और हम इसमें इस तरह से डाल देंगे इसे। और इसी के साथ हम ये 1 चम्मच नमक भी डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये आपका 1 महीने तक बिल्कुल इसी तरह से फ्रेश रहेगा जैसे आपने पीसा है। ये देखिए ये एकदम से बिल्कुल तैयार है, इसमें ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता और ये काफ़ी, आप इसे 1 महीने तक कम से कम इसी तरह से रख सकते हैं। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ ड्रीम विद फूड्स को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, दुआओं में याद रखें।